वेलकम टू अवर चैनल टाइल्स गुरुजी। आज का हमारा टॉपिक है कि दरवाजा की जो हाइट होती है, मतलब डोर की जो हाइट होती है लिंटर लेवल, उसका हाइट क्या रखना है ताकि हम जब फ्लोरिंग में जब टाइल्स लगाएं तो किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए मैं आपको हाइट दिखाता हूँ। आज हम एक साइट पे आए हुए हैं जहाँ पे अभी तुरंत ही सेंटरिंग का जो वर्क होता है ढलैया के बाद वो सारा काम हुआ है, सेंटरिंग मतलब खुल चुका है। तो अब हम आपको हाइट दिखाते हैं कि हाइट अभी इसका कितना है और फिनिशिंग के बाद आपको कितना हाइट मिलेगा। तो अभी जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ, अभी जो यहाँ पे जो आपका जो लिंटल का जो लेवल रखा गया है वो 7 फीट रखा गया है। तो अभी 7 फीट रखने से मतलब क्या हुआ है, इसका फायदा आपको क्या होगा कि जैसे जमीन जब आपका बनेगा, तो जैसे जब जानते हैं कि जमीन बनता है, टाइल्स लगने के पहले आपको जमीन बनवाना पड़ेगा। तो जमीन जब बनता है तो जमीन जैसे नॉर्मली 1 से 1.5 इंची जमीन बनता है। अगर आप कम बनवाते हैं तो जमीन आपका 1 से 1.5 इंची बनता है। उसके बाद जब आप टाइल्स लगवाइएगा तो आपका मतलब टाइल्स मिस्त्री जब टाइल्स जब लगाएगा तो उस समय वो मसाला देगा, प्लस टाइल्स की जो हाइट होती है सब कुछ मिला के आपको मतलब टाइल्स में आपका 3 इंची जगह खाएगा और लगभग 1.5 से 2 इंची इधर, मतलब राउंड फिगर में आपको जमीन जो है 4 से 5 इंच ऊपर हो जाएगी अभी जो आप देख रहे हैं इसमें। और बाद में जब आपको फिनिशिंग के बाद जब आपको जब भी ये रूम आपको मिलेगा उस समय की हाइट में आपको 5 इंच का फर्क आएगा। तो उससे क्या हो कि जैसे अभी आपकी कोई भी जो नॉर्मल जितने भी मतलब घर में जितने भी पर्सन रहते हैं, किसी की भी हाइट ऐसे नॉर्मली 6 फीट से ज्यादा नहीं होती है। तो अभी जैसे कि आपको ज्यादा लग रहा होगा हाइट 7 फीट, बट फिनिशिंग के बाद आपको ये लगभग 6.5 फीट 7-8 इंची के लगभग में आपको ही बचेगा। यहाँ पे ये जो हाइट आपको दिख रहा है टाइल्स लगने के बाद, तो इसीलिए हाइट को आपको हमेशा प्लस लेके चलना है, 7 फीट से प्लस ही लेके चलिए अगर हो सकता है तो, नहीं तो मिनिमम 7 फीट रखना ही है आपको। उससे क्या होगा कि आपको इन फ्यूचर कोई भी कभी भी किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और रही बात चौड़ाई की, तो जैसा कि आप जानते हैं अगर आप लकड़ी का चौखट लगाते हैं तो एक साइड का जो लकड़ी का जो चौखट होता है, जैसे सपोज इस साइड और इस साइड मिला के वो 3 इंची इस साइड आपका जगह लेगा, 3 इंची इस साइड लेगा। और अगर आप ग्रेनाइट की चौखट लगवाते हैं तो ग्रेनाइट का चौखट आपको लगभग अगर 2 साइड अगर करके अगर वो 2 ग्रेनाइट साट के अगर उसको डबल ये करके लगाता है तो उसका आपका जो साइज आएगा वो 1.5 इंच जगह खाएगा। तो अगर आप लकड़ी का चौखट लगाते तो 3 और 3 6 इंची मतलब जगह चला जाएगा। तो जैसा कि अभी मैं देख पा रहा हूँ इसकी चौड़ाई रखी गई है लगभग 3 फीट 6 इंच, मतलब 3.5 फीट। 3.5 फीट इसकी साइज अभी चौड़ाई में रखी गई है। तो इससे क्या है कि जैसे कि 3 इंच अगर आप इधर से बात करते हैं और 3 इंच आप इधर से बात करते हैं तो 6 इंच आपका चला गया चौखट में, तो आपको 3 फीट क्लियर मिलेगा, जो कि 3 फीट रहना चाहिए। बहुत जरूरी है 3 फीट आपका एंट्रेंस, ये जो आपका रूम का जो एंट्रेंस है, क्योंकि इन फ्यूचर आप सोफा अगर लगाते हैं रूम में या किसी भी तरह का मतलब अगर आप पलंग या कुछ भी मतलब आप कोई भी अलमीरा अगर कुछ भी अगर आप रूम में अगर आप लगाना चाहते हैं, अगर अंदर करना चाहते हैं तो उस समय आपको प्रॉब्लम होगा अगर आपका 3 फीट ये नहीं रहेगा तो। इसीलिए आप अपने मिस्त्री को शुरू में ही इंस्ट्रक्शंस दे दीजिए कि भैया मुझे फिनिशिंग के बाद 3 फीट कंप्लीट चाहिए, तो वो अपने अकॉर्डिंग जोड़ के वो छोड़ देगा। मतलब 3.5 फीट अभी रहेगा तो फिनिशिंग के बाद आपको 3 फीट मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में बस आपको इतना ही समझाना चाहता था कि मतलब टाइल्स लगाने में, ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे टाइल्स लगाना कैसे है, ये कैसे वो कैसे, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि टाइल्स लगाने से पहले क्या करना चाहिए। क्योंकि अगर जो चीज पहले होने का है अगर वो आप अभी नहीं करिएगा तो बाद में आपको तुलवाना पड़ेगा, फिर उसका आपका अलग से खर्चा गिरेगा, कॉस्टिंग गिरेगा, मटेरियल बर्बाद होगा। इसीलिए अगर आप ये वीडियो को देख के अगर आपको समझ में आ गया हो कि मुझे दरवाजा का हाइट क्या रखना है और चौड़ाई क्या रखना है, तो थैंक यू फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। सब्सक्रिप्शन बहुत जरूरी है ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिले, मैं और वीडियोस बनाऊं। सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और जितना हो सके उतना शेयर करें ताकि बहुत सारे लोगों की हेल्प हो जाए जो अभी कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, जिनकी अभी चिनाई चल रही हो, जुड़ाई चल रही हो, उन्हें मतलब एक आइडिया मिल जाए कि मुझे हाइट ये रखना है और चौड़ाई ये रखनी है। थैंक यू।